जालिमों ने चार माह मुझे जुमा नहीं पढ़ने दिया, ईद नहीं पढ़ने दी। 14 अगस्त को मैं कह रहा था मैं अच्छे आजाद मुल्क में हूँ कि मैं जुमा नहीं पढ़ सकता। मेरी जिंदगी में बालिग होने से पहले से लेकर जुमा तो क्या नमाज़े पंजगाना भी कभी कज़ा नहीं होती। अल्लाह की फजल से बालिग होने से पहले से मैं साहिब तरतीब। उन्होंने आके जिस तरह वो इम्तिहान में बूटी पकड़ते हैं तो ये देखते थे कि इसके पास कहीं पेंसिल तो नहीं है, क्योंकि जो रोटी देने के लिए आते थे उनकी भी चेकिंग करते थे कि जेब में कोई पेंसिल तो नहीं लेके आ गया। इतना डर था उनको कलम का, सालन का शोरबा पड़ा था, मैंने उससे कोशिश की ना लिखा गया। मेरी मेहंदी पड़ी थी, मैंने वो घोल के मैंने उससे कोशिश की ना लिखा गया। मैंने कहा अल्लाह ही कैसा देश है कि मैं लिख नहीं सकता। कुरान मजीद से जिसका राबता हो वो तन्हा कैसे हो। रात हो जलमों भरी और जेल की तन्हाई हो, फिर तो गुर्बत में भी एक अजब शनासाई हो। जीवने दी चस आ गई है इन चार महीनों में। तो जब वो कहते थे कि इस जन्नम से निकलो तो मैं कहता था ये तो मेरी जन्नत है, तुम इसे जन्नम कहते हो। यूरोप के सब गुस्ताखों को अब सबक सिखाना लाजिम है, चलो अपने हाथों से काटें सर यूरोप के शैतानों का। लाहौर पाकिस्तान का हिस्सा है, पंजाब का दिल है, इसकी तरफ खुदा न खास्ता इंडिया की फौज के पलीत कदम बढ़ने लगे तो हमारी पाक फौज वो कदम काटती है। और ये एक अजमत है, ये जज्बा है, ये जिहाद है, ये काबिले तासीन है। मगर खुदा की कसम पूरे लाहौर पर पलीदों का खुदा न खास्ता कब्जा हो जाए तो पाक फौज पे वो फर्ज आयद नहीं होता जो इस वक्त नामूसे रसूल अलैहि सलाम की वजह से आयद हो चुका है फ्रांस के मसले। अल्हम्दुलिल्लाह वहदा والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه الذين أوفوا أهدا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا أول النبيين ويا آخر النبيين وعلى آلك وأصحابك يا خاتم النبيين ويا خاتم المعصومين مولاي صلى وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا اكرم الخلق مالي من الوذ بي سواك عند حلول الحادث العام يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم रब्बी सल्ली वसल्लिम दाइमन अबदा अला हबीबिका खैरिल खल्क कुल्लिहिम। अल्लाह तबारक व तआला जल्ला जलालुहु व अम्मा नवालुहु व तमा बुरहानुहु व आज़मा शानुहु وجل ذكره وعز اسمه کی حمد و ثنا اور حضور سرور کائنات مفخر موجودات
زینت بزم کائنات قائد المرسلین خاتم النبیین والمعصومین احمد مجتبی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ واصحابہ وبارک وسلم کے دربار گوہر بار میں ہدیہ درود و سلام عرض کرنے کے بعد السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ رب ذوالجلال کے فضل اور توفیق سے چار ماہ کے بعد آج مجھے جمعہ کی ادائیگی کا موقع مل رہا ہے۔ میری زندگی میں بالغ ہونے سے پہلے سے لے کر جمعہ تو کیا نماز پنجگانہ بھی کبھی قضا نہیں ہوتی تھی۔ اللہ کے فضل سے بالغ ہونے سے پہلے سے میں صاحب ترتیب، تو ظالموں نے چار ماہ مجھے جمعہ نہیں پڑھنے دیا، عید نہیں پڑھنے دی۔ 14 اگست کو میں کہہ رہا تھا میں اچھے آزاد ملک میں ہوں کہ میں جمعہ نہیں پڑھ سکتا، بہرحال اس کا حساب انہیں دینا پڑے گا۔ آج مجھے خوشی ہے کہ میں جمعہ کی ادائیگی کے لیے موجود ہوں۔ عید والے دن تو وہ جو میرے پہرے دار تھے ان کو بٹھا کے میں نے خطبہ دیا اپنے پنجرے کے اندر، اگرچہ شرعی جو تقاضے تھے ان کے مطابق تو شرائط ہی نہیں پائی جا رہی تھیں، لیکن پھر بھی ہم نے اپنی حاضری لگوائی اور اسی جگہ عید پڑھا دی۔ آج ہماری سعادت ہے کہ خیبر پختونخوا کی عظیم روحانی شخصیت تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، خیبر پختونخوا کے ناظم اعلیٰ حضرت پیر سید حیدر مرتضی شاہ صاحب زیدہ شرفہ کرسی صدارت پہ رونق افروز ہیں، یہ سادات کا سایہ ہے۔ اللہ اس سائے کو سلامت رکھے۔ یہ چار ماہ کا جو کورس تھا کئی لحاظ سے میرے لیے بڑا ضروری تھا، اور پنجابی میں کہتے ہیں نا کہ جیونے دی چس آ گئی ہے، تو زندگی کی چس، لفظ چس کا چسکا اسے ہی آتا ہے جو پنجابی جانتا ہے کہ چس کیا ہوتی ہے۔ زندگی کا مزہ آ گیا ہے اللہ کے فضل سے ان چار مہینوں میں۔ انہوں نے پوری کوشش کی میری قید تنہائی کی، مگر میں تنہا نہیں ہو سکا۔ مجھے لاکھوں کی انجمن میں بھی وہ رونق نظر نہیں آئی جو وہاں کی تنہائی میں نظر آئی۔ جو لفظوں میں ہم بیان کرتے رہے اس کا پریکٹیکل مجھے گرنے نہیں دیتا سہارا تیرا۔ اور پھر عجب چیز ہے لذت آشنائی، پھر پتہ چلا یہ دنیا کے اندر جو رونقیں ہیں اور جس وجہ سے دنیا میں بندے کو تنہائی محسوس نہیں ہوتی، یہ ادنا چیزیں ہیں۔ الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، قرآن مجید سے جس کا رابطہ ہو وہ تنہا کیسے ہو سکتا ہے؟ اور کیونکہ میں نے جب سے ہوش سنبھالا ہے، قرآن مجید قرآن رشید کا جب میں حافظ نہیں تھا تو اس وقت بھی مجھے یاد ہے کہ ایک گرمیوں کے موسم میں ہم ڈیرے پہ رہے، بکی شریف جو اپنی زمین ہے ڈیرے پر، تو بجلی تو کافی دیر بعد ہمارے گاؤں میں یعنی ہمارے محلے میں تو کافی دیر بعد آئی، میرے میٹرک کرنے کے بعد۔
पहले वैसे लालटेन पे पढ़ते थे, लेकिन डेरे पे तो जाहिर है कि वो लालटेन ही, लेकिन वो भी तेल ख़त्म था और मुझे शौक था कि मैंने तिलावत करनी है। तो सारे सोए हुए थे, तकरीबन 12 एक बजे चांद की चांदनी में मैंने तिलावत शुरू की, यानी अभी हाफिज नहीं था। तो वो जेल में मेरे साथ एक ऐसी रफाकत थी कि जो मेरे होश संभालने से भी पहले की थी, यानी वो हर सतर, हर सफ़ा, हर लफ्ज़, वो जितने मुसल्ले सुनाए हैं, जितनी बार पढ़ा है, जहाँ जहाँ बैठ के पढ़ा है, जामिया मोहम्मदिया नूरिया रिज़विया भिक्की शरीफ में जहाँ हिफ्ज़ किया है, वो मस्जिद नूरानी जहाँ रात में पढ़ता था, असर के बाद एक कब्रिस्तान में मेरी चिल्लागाह थी, तो वो सारे मनाजिर मेरे साथ साथ उन कुरान के लफ्ज़ों को देखने की वजह से भी मौजूद रहे। और इतनी लज्जत पहले कभी भी महसूस ना हुई कुरान पढ़ने में। एक होता है कुरान पढ़ना याद करने के लिए, जो कि बड़ा एक ज़रूरी काम है, एक है कुरान पढ़ना समझने के लिए, जो बड़ा ज़रूरी काम है, एक है कुरान पढ़ना बरकत के लिए, जो बड़ा ज़रूरी काम है, लेकिन एक है कुरान पढ़ना लज्जत लेने के लिए। तो अल्लाह का फजल है कि मेरे सारे शोबे सलामत थे, मैंने ज़ुबानी भी पढ़ा, मुझे सआदत हासिल हुई, मैंने अपने उस चिल्लागाह के अंदर 7 बार कुरान मजीद ख़त्म किया। इसलिए तो जब वो कहते थे कि इस जहन्नम से निकलो, तो मैं कहता था ये तो मेरी जन्नत है, तुम इसे जहन्नम कहते हो। और अल्लाह के फजल से मैंने पूरे कुरान का मुताला किया, यानी तिलावत कुरान अलहदा है, मुताला कुरान अलहदा है, और उस मुताला कुरान के अंदर जो तफसीरी निकात मुझ पर मुनकशिफ हुए, वो पहले कभी भी मुनकशिफ नहीं हुए थे। इसलिए मैं झगड़ता था कि मुझे कलम दो ताकि मैं वो लिख लिया करूं जो रोज़ाना कहे, और वो कलम नहीं देते थे। मुझे कहते थे कहाँ लिखोगे, मैं कहता था कि मैं इन टाइलों पे लिख लूँगा, फिर वहाँ से मैं जो दीवार पर लगी हुई हैं। तो जब वो कलम उन्होंने 2.5 माह के बाद दिया, तो फिर मैंने वो तफसीर का भी काम लिखा अल्लाह के फजल से। तो बहरहाल उनकी पूरी कोशिश थी मुझे तन्हा करने की, लेकिन मैं शुरू से हुई उनका जो मुझे तन्हा रहने ही नहीं देते। रात हो जलमो भरी और जेल की तन्हाई हो, फिर तो गुर्बत में भी एक अजब शनासाई हो। अरबी में गुर्बत कहते हैं परदेसी को। तो मैंने जिंदगी में पहले कभी भी ऐसी तन्हाई मुझे मिली नहीं थी। जहाँ भी अगर घर में हूँ तो घर में दूसरे कमरों में तो लोग हैं, यहाँ हूँ तो लोग हैं, वहाँ तो जेल के अंदर मेरी एक अलहदा जेल थी, यानी मेरा वो सेल जो था उधर, तो कोई अफसर भी नहीं आ सकता था सुपरिटेंडेंट की इजाज़त के बगैर। उस सड़क को भी ताला लगा हुआ था, सिर्फ पहरेदार जिसकी रोज़ाना ड्यूटी थी, और वो भी वो जो 2-3 दिन आता था बदल देते थे कि इसकी कोई अलग सलैक हो जाएगी, कहीं ये भी जलाली ना बन जाए, तो वो मुसलसल बदलते रहे बदलते रहे। और उनके ऊपर जो इंचार्ज होता था वो भी बदलते थे, इंचार्ज अगरचे काफ़ी दिन बाद बदलता था, लेकिन पहरेदार तो 1-2 दिन में बदलते थे, जो 6-6 घंटे की उनकी ड्यूटी होती थी। उन्होंने सिर्फ मुझे ये देखना होता था कि कहीं लिख तो नहीं रहा, यानी उन्होंने आके जिस तरह वो इम्तिहान में बूटी पकड़ते हैं, तो ये देखते थे कि इसके पास कहीं पेंसिल तो नहीं है, क्योंकि जो रोटी देने के लिए आते थे उनकी भी चेकिंग करते थे कि जेब में कोई पेंसिल तो नहीं लेके आ गया, इतना डर था उनको कलम का। मुझे फिर पता चला कि कितनी कुव्वत है कलम के अंदर। और मुझे वो रात नहीं भूलती कि जब मेरा दिल था लिखने को और लिख सकता नहीं था, मैंने
खुशबू का वो पड़ी थी शीशी, और उसके अंदर वो जो शीशे का राड छोटा सा होता है खुशबू लगाने के, उससे मैंने कोशिश की बिस्किट वाले डब्बे पे लिखने की, मगर ना लिखा गया। सालन का शोरबा पड़ा था, मैंने उससे कोशिश की, ना लिखा गया। मेरी मेहंदी पड़ी थी, मैंने वो घोल के, मैंने उससे कोशिश की, ना लिखा गया। मैंने कहा है अल्लाह, ही कैसा देश है कि मैं लिख नहीं सकता। फिर मुझे एहसास हुआ कि लिखना जल्द कितना जरूरी है। फिर मुझे एहसास हुआ कि मैं तो समझता था कि अगर मुझे जेल में रखेंगे तो मैं जेल में तफसीर लिख लूंगा, मैं जेल में ये लिख लूंगा। बोलो तो ये तो काले पानी वाले अंग्रेजों से भी जालिम हैं, कि जिन्हें ये भी डर है कि ये अगर लिखेगा तो हमारे लिए जवाल का बायस बन जाएगा। हदीस शरीफ में है ना कि क्यामत के दिन आज जो लोग सजदा नहीं करते, करना चाहेंगे तो पुश्त अकड़ जाएगी। ये जोड़ जो है झुकने वाला कमर का, ये उनका फट्टे की तरह बन जाएगा, और कहेंगे काश के सजदा करने की तौफीक हमें मिलती। उन्हें मिलेगी जो दुनिया में करते रहे। तो इस तरह यानी जब वक्त मिला हुआ होता है, अगर वो चला जाए तो फिर हसरतें ही रह जाती। फिर मुझे ये जेहन में पक्का हुआ कि मेरा तो इतना, मैंने इतनी जिंदगी खर्च की दीन समझने में, और अगर वो मेरे साथ ही दफन हो गया और मैं वो लिख ना सका तो ये भी एक मुझसे मुआखजा भी होगा और नुकसान भी होगा। और मैं तो यही समझता था कि क्या बिगड़ेगा, मुझे बंद करेंगे तो मैं लिख लूंगा वहां पे। ये जालिम तो यहां तक उसके दुश्मन हैं उस पैगाम को रोकने के। तो इससे भी एक मुस्तकबिल की मनसूबा बंदी भी की। अल्लाह का फजल है कि उस तन्हाई ने वो, क्योंकि तो वैसे भी इसकी जो ट्रेनिंग थी वो तो हमारी कई सालों से थी, यानी इनके नज़दीक ये बड़ा है कि किसी को फर्श पे लिटा देना, इससे कोई बात ना करे कई हफ्तों तक, ताकि ज़हनी तौर पर ये जामिद हो जाए। ये क्योंकि ऐसी तन्हाई में लोग पागल हो जाते हैं दीवारों को देख देख के, क्योंकि वो जो सेल है वो कब्र नुमा ही है, इतना ही छोटा। लेकिन अल्लाह का फजल है, हम तो उसके अंदर रिफ्रेशर कोर्सेज में थे। तो क्योंकि जब ये जो हमारा फाम दिन कोर्स होता गुजरा वाला में, तो रमजान के महीने के अंदर उजरे के अंदर मैं अपने आप को यूं ही बंद रखता था। मौलाना लियाकत जलाली साहब ताला मार के चाबी उनके पास होती थी कि कोई मुझे मिलने ना आए, नमाज के टाइम जमात के वक़्त निकलता बाकी सब। तो ये यानी इस तरह की चीज़ें तो हमारी घुट्टी में मौजूद थी, जो उनके नज़दीक बड़ा हथियार था कि इनको कोई मिले नहीं, कोई ये ना हो वो ना हो। तो हर चीज़ की जिस तरह की अजियतें उन्होंने रखी हुई थी, उसकी ट्रेनिंग अल्लाह के फजल से हमने पहले काफ़ी सीखी हुई थी। लिहाजा वो हमारे लिए अजियतें अजियतें नहीं थी, बहुत सी ऐसी चीज़ें, लेकिन उन्होंने उसके लिए इतने लोग इतनी बड़ी बड़ी तनख्वाहें दे के लगाए हुए थे कि तुमने पैरा देते रहना है, सामने कुर्सी बैठ के सोना नहीं, इसको देखना है रात ये क्या करता है, किस तरह बैठता है, लेटता है, बैठता है। यानी सामने जो दरवाज़ा जो है उसके अंदर तो कुंडी है ही नहीं, वो बाहरी ताले उसके हैं, उन्होंने खोलने हैं, अंदर मैं तो बंद नहीं कर सकता। बटन जो है वो भी उनके कंट्रोल में है, वो चाहें तो चलाएं पंखा, चाहें तो बंद करें। अल्लाह ताला का करोड़ों बार शुक्र है कि एक मिनट भी इन चार महीनों में मुझे परेशानी नहीं हुई कि मैं बंद हो गया हूँ। हालांकि आम ये बंदा जो है वो लिफ्ट में बंद हो जाए चार मिनट तो घबरा जाता है कि अब क्या बनेगा।
तो ये कभी तस्वर ही नहीं आया था। जब शाम को असर के टाइम उन्होंने ताला लगाना होता था, अंदरूनी ताला उस चक्की का, फिर पिंजरे के ताले, फिर अहाते के ताले, फिर सड़क के ताले, तो वो बेचारे मुलाजम पूछते, हजरत अब इजाज़त है हम बंद कर लें, तो कोई चीज़ तो नहीं लेनी बाहर से, पानी तो नहीं लेना। तो मैं कहता था हाँ, यानी एक दिन भी मैंने उन्हें नहीं कहा कि एक मिनट ज़रा ठहर जाओ या पाँच मिनट ठहर जाओ, अभी ताला ना लगाओ, और ना ही मेरे जहन में ख्याल आया कि मैं बंद होने लगा। हालांकि इन हजरात को जो, चूँकि जब मुलाकात होती थी पूछते थे, तो मैं हर बात बता भी नहीं सकता था। अगर खुदा नखास्ता मैं वहाँ बीमार होता रात को, तो कम अज़ कम 5-6 घंटे के बाद मेरा किसी को पता चल जा सकता था। वो मुलाजम जो कुछ फासले पर मेरा देखने के लिए बैठा हुआ है, वो भी मेरी मदद को ताला खोल के अंदर तब आ सकता था जब 5-6 घंटे कम अज़ कम गुजरें, क्योंकि वो खुद 2 तालों के अंदर कैदी था और उसके पास कोई फोन या कोई ऐसी चीज़ थी नहीं, और ना ही बाहर कोई सुन सकता था। कभी कोई गश्त पे गुजरे उधर से, नाइट का जो ऑफिसर का कोई है करिंदा, तो फिर वो बता सकता कि इनको अब ये हो गया है, वो हो गया। लेकिन अल्लाह का फजल है, मैंने ज़िंदगी में यानी इस तरह की लज्जत वाली ज़िंदगी कभी नहीं गुजारी जिस तरह यानी रब्बे जुल जलाल ने वहाँ रखा है। हालांकि शुगर का मसला, ब्लड प्रेशर का मसला, वो हेपाटाइटिस, क्या क्या, लेकिन वहाँ मुझे जुकाम तक नहीं हुआ, बुखार तक नहीं हुआ। कभी कब्ज का मसला जब ये मामला पेश ही नहीं आया, और अल्लाह के फजल से ऐसी ट्रेनिंग हुई कि चूंकि वो सेल बिल्कुल डेथ स्क्वाड में था, मेरे साथ जो दूसरे थे वो सारे सजाए मौत के पिंजरों में बंद थे, और साथ ही फांसी घाट था, तो मेरे लिए तो ये सुनहरी मौका था कि मौत को बड़ा करीब से देखता रहा। अल्लाह का करोड़ों बार शुक्र है, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निगाह इनायत है। ये ज़िंदगी अमानत है, मेरी अपनी तो है ही नहीं, और ये हम सबको ये ज़हन में रखना चाहिए, मोमिन अपनी ज़िंदगी कलमा पढ़ते ही बेच देता है। इन्नल्लाह अश्तरा मिनल मुमिनीन अनफुसहुम व अमवालहुम बिअन्न लहुमुल जन्ना, बेशक अल्लाह ने ख़रीद लिया काफिरों से नहीं मोमिनों से, अनफुसहुम उनकी जानों को, व अमवालहुम उनके मालों को, बिअन्न लहुमुल जन्ना उनके नाम जन्नत लगा के। हालांकि दी उसने मुफ्त थी, मुफ्त वाली चीज़ कोई वैसे ले ले तो कोई हर्ज नहीं, देते वक्त मुफ्त देता है, लेते वक्त जन्नत दे के वापस लेता है, यानी ख़रीदता है। और वैसे तो अरबी ग्रामर के लिहाज से बिल जन्न ही काफ़ी है, इश्तरीतुल किताब बिदिरहमिन, मैंने किताब दिरहम के बदले ख़रीदी, बिदिरहमिन। लेकिन आयत में ये नहीं है इन्नल्लाह अश्तरा मिनल मुमिनीन अनफुसहुम व अमवालहुम बिल जन्ना, है बिअन्ना लहुमुल जन्ना। बिल जन्ना अगर होता तो मतलब बनता कि एक मुआयदा हुआ है लेकिन अभी तक नोटिफिकेशन जारी नहीं हुआ और जन्नत नाम नहीं लगी। बिअन्ना का मतलब है कि जन्नत रब ने नाम भी लगा दी है, यानी बिअन्नल जन्नता साबितातुल लहुम, वो जो मुतअल्लिक है जार मजरूर का, उसकी बुनियाद पर यानी ये मतलब बना कि तू बचा बचा के न रखी से, तेरा आईना है वो आईना, जो शिकस्त हो तो अजीज तर है निगाह आईना साज में, तेरी अपनी होती तो तू बचा के रखता, तू तो बेच चुका है, और इसके इवज में जन्नत तेरे नाम लग चुकी है, सिर्फ वक्त आने वाला है कि तूने उसमें दाखिल होना है, बाकी तो सब कुछ कन्फर्म है। इस बुनियाद पर यानी मोमिन के लिए मौत का इस लिहाज से कोई डर नहीं कि क्या बनेगा, मैं मर जाऊंगा क्या होगा। वैसे तो हर वक्त फिक्र आखिरत है मौत के ईमान पर आए, लेकिन ये जो डरावा है कि तुम्हें मौत दे देंगे, तुम्हें ये कर देंगे वो कर देंगे, जिसने ईमान की चाशनी चख ली है हकीकत में,
करोड़ों मौतों के सामने भी वो न डर है, इस वास्ते कि अपनी जिंदगी तो है ही नहीं, अपनी चीज बंदा छुपा के रखता है कि कहीं कोई इसको कुछ आंच ना आ जाए, जो है ही बेच दी और जिसके आगे दी है उसकी अमानत है, वो जब चाहेगा तो हंसते हुए तुझे वो शाख से तोड़े जहे नसीब तेरे, के तड़पते रह गए गुलजार में रकीब तेरे। हर जान तो वो पसंद ही नहीं करता, और जो वो पसंद कर ले फिर ये हाय हाय नहीं करता, खुश होके मुमताज हुसैन कादरी की तरह फंदा गले में चूम के डाल लेता है। इस वक्त नामूस रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तहफ्फुज के लिहाज से बहुत बड़ी आजमाइश में उम्मत मौजूद है, और अफसोस के उम्मत मुस्लिमा पर जो मुसल्लत क़ियादत है यानी हुक्मरान, उन्हें इसका इदराक ही नहीं कि ये फ़र्ज कैसा फ़र्ज है। तो आज के इस खुतबा में मैं अपने दीवान सदाए कफस का एक पैगाम जो इस मौका पर मैंने फ्रांस के बारे में लिखा वो पेश करके अपनी गुफ्तगू समेट रहा हूँ। हम दीन मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम दीन मुहम्मद का लश्कर, हमें शौक नहीं ईवानों का। हम दीन मुहम्मद का लश्कर, हमें शौक नहीं ईवानों का। हम अपने नबी के शैदाई, हमें खौफ नहीं जिंदानों का। जिंदान कहते हैं जेल को। हम अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम अपने नबी के शैदाई, हमें खौफ नहीं जिंदानों का। हम मस्त हैं अपने पिंजरे में, बेखतर हैं गर्मी सर्दी से। जब गर्मी का मौसम था तो वो वैसे उसकी ये सूरत हाल थी जैसे तनूर होता है, वो जो सेल था। मैंने अपनी ज़िंदगी में अपने बदन पर गर्मी के वो असरात कभी भी नहीं देखे। जो पहले हफ्ते में मेरा सारा बदन जो है वो तकरीबन 2,500 दानों से भर चुका था, यानी कोई एक इंच जगह भी खाली नहीं थी, और वो यानी फोड़ों की शक्ल इख्तियार कर चुके थे, यानी ऊपर आग वो बल्ब और सारी सूरत हाल इसके अंदर। लेकिन उस वक़्त उस गर्मी का भी ये नहीं था कि अब मर जाएंगे क्या होगा, और फिर अब ये जो सर्दी थी जो कि वहाँ पर वही जिसके ज़रिए से उन्होंने मुझे, मैं जब दाखिल हुआ तो इतने ज़ालिम थे, ये कहा कि हम तुम्हें ये जो छोटी सी चटाई होती है प्लास्टिक की ये दे देते हैं। वो गर्म कंबल था नीचे, उन्होंने बिछाया गर्मी के मौसम में, सिरहाना गेट पे ही रख लिया। 4 महीने मैंने सिरहाना इस्तेमाल नहीं किया, वो कहते जी अलाउ नहीं है। अब इस मौसम में इतनी ठंड के नीचे से क्या मेरे लिए मुसलसल वहाँ बैठना 10 मिनट भी मुश्किल था। मैं इधर उधर सारे पेड़ के मेरी हड्डियाँ मेरी गोश्त, 7 किलो वज़न मेरा कम हो चुका था। तो अब शदीद सर्दी थी, चूँकि दरवाज़े वो लोहे की सलाखें थीं, वैसे तो सर्दी को रोकने का कोई बंदोबस्त नहीं था, लेकिन फिर भी इतनी लज्जत थी। हम मस्त हैं अपने पिंजरे में, बेखतर हैं गर्मी सर्दी से, किसी नरमो नाजुक बिस्तर से क्या काम है हम मस्तानों का। हम मस्त हैं अपने पिंजरे में, बेखतर हैं गर्मी सर्दी से, किसी नरमो नाजुक बिस्तर से क्या काम है हम मस्तानों का। यूरोप के सब गुस्ताखों को अब सबक सिखाना लाजिम है, यूरोप के सब गुस्ताखों को अब सबक सिखाना लाजिम है।
चलो अपने हाथों से काटें सर यूरोप के शैतानों का। यानी जो असल तकाजा है, ये मसनुआत का बाइकाट जो वो भी नहीं हो रहा, ये सफीर निकालना जो वो भी नहीं हुआ, लेकिन अब किसी के बाप का कोई कातिल जो है उसके लिहाज से क्या उसके ये जज्बात हैं आज हमारे माशरे में कि चूंकि ये मेरे बाप का कातिल है लिहाजा मैंने इसका हलवा पकाया हुआ नहीं खाना, बल्कि वो कहता मैंने इसका सर उतारना, ये मेरे बाप का कातिल है। उधर शान रिसालत के लिहाज से ये तकाजा भी पूरा नहीं हो रहा, और हालांकि तकाजा तो इससे करोड़ दर्जा ऊपर का है कि सिर्फ मसनुआत का बाइकाट नहीं बल्कि जिसने ऐसा किया है उसका सर उतारना। यूरोप के सब गुस्ताखों को अब सबक सिखाना लाजिम है, चलो अपने हाथों से काटें सर यूरोप के शैतानों का। जिस वक्त बुलावा आ जाए नामूसे नबी पे पहरे का, लब्बैक के बेटे हाजिर हैं नजराना लेकर जानों का। वक्त बुलावा आ जाए नामूसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिस वक्त बुलावा आ जाए नामूसे नबी पे पहरे का, लब्बैक के बेटे हाजिर हैं नजराना लेकर जानों का। ना झिझकें ना कतराएंगे, बड़े शौक से बढ़ते जाएंगे, गले चूम के फंदा डालेंगे है फैसला हम दीवानों का। हर दौर में उम्मत ने जाने नामूसे नबी पे वारी हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हर दौर में उम्मत ने जाने नामूसे नबी पे वारी हैं। किसी टेक्नोलॉजी में तोड़ नहीं इस्लाम के शेर जवानों का। इस्लाम के गलबा की खातिर अभी दूर की मंजिल जाना है, इस्लाम के गलबा की खातिर अभी दूर की मंजिल जाना है। ये अहद हमारा है दिल से रुख बदलेंगे तूफानों का। इस्लाम के गलबा की खातिर अभी दूर की मंजिल जाना है, ये अहद हमारा है दिल से रुख बदलेंगे तूफानों का। गुस्ताख से बदले की खातिर जंग लड़ ली थी ये यूबी ने, गुस्ताख से बदले की खातिर जंग लड़ ली थी अयूबी ने। अफवाजे वतन भी कर लें अब रुख यूरोप के मैदानों का। गुस्ताख से बदले की खातिर जंग लड़ ली थी अयूबी ने, जो सर उसका काटा गुस्ताख का और तश्त में रख के बादशाहों के दरबारों में भेजा कि ये हमारा इश्क है, कि जो तंजिया किनाया तन भी जुमला ऐसा बोले हम उसका सर उतारते। गुस्ताख से बदले की खातिर जंग लड़ ली थी अयूबी ने। अफवाजे वतन भी कर लें अब रुख यूरोप के मैदानों का। लाहौर पाकिस्तान का हिस्सा है, पंजाब का दिल है, इसकी तरफ खुदा न खास्ता इंडिया की
फौज के पलीद कदम बढ़ने लगे तो हमारी पाक फौज वो कदम काटती है। और ये एक अजमत है, ये जज्बा है, ये जिहाद है, ये काबिले तासीन है। मगर खुदा की कसम, पूरे लाहौर पर पलीदों का खुदा नखास्ता कब्जा हो जाए तो पाक फौज पे वो फर्ज आयद नहीं होता जो इस वक्त नामूसे रसूल अलैहि सलाम की वजह से आयद हो चुका है फ्रांस के मसले पर। और जो फौज बदला लेगी, जिस मुल्क की हो, खा वो तुर्की की हो, खा वो पाकिस्तान की हो, क्यामत के दिन उसके माथे पे लश्कर इस्लाम का जेवर सजा होगा। क्योंकि ये हर चीज का तकद्दुस सरकार के तकद्दुस की खैरात है। और हमारी कुव्वतों का मशरफ सबसे पहले तो ज़ाते रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नामूस पे पहरा देना है। अल्लाह ताला इस आजमाइश की घड़ी में हम सबको सुरखरू होने की तौफीक अता फरमाए। वाखिरु दावा या अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।